Hey guys, good morning. Beautiful misty weather, drizzling, drenching, and lovely place. I'm enjoying it as now today I'm going for a breakfast. उससे पहले पहले एक छोटा सा गुड मॉर्निंग आप सभी के साथ बिकॉज़ बहुत ही सुंदर नज़ारा है. क्लाउड्स आर कमिंग डाउन, कभी कभी ऊपर कभी नीचे आ जाते हैं क्लाउड्स. सो बालकनी से बैठ के देखने का और साथ में एक कप चाय के साथ अलग ही मज़ा होता है इसका. तो इन्जॉय करिए मेरे साथ एक बहुत ही खूबसूरत नज़ारे के साथ. एकदम पीस, ट्रैंक्विलिटी, ब्लिस इन दिस प्लेस. पहाड़ों में, पेड़ों में, बादलों के साथ अपने आप